पेज नंबर 101, चरक 1, पेज नंबर 101, हम्म, अध्याय नंबर 5, दोष, वात पित्त कफ धातु एवं मल। ये हम्म। चैप्टर हम शुरू करेंगे। आई थिंक ये कविता जी नहीं आई शायद। कविता जी बोल रही थी अपने पास ये है तो इसी से स्टार्ट करते हैं। सबकी बुक्स हाँ तो ये आई थर्ड। नहीं है ना। हाँ ये ये थर्ड। हमारे उसमें है। ये ये अपना थर्ड ये सेमिस्टर हमारे सेमिस्टर 3 बात में ये है। का। हमारे ये थर्ड में है। हाँ, हाँ थर्ड जी, में हाँ है। जी। हाँ, ओके। अभी सेमिस्टर थर्ड में हमें ये चैप्टर है, अध्याय 5, दोष। दोष हमें सीखने हैं अभी। अभी ये आयुर्वेदा में 3 टाइप के दोष होते हैं ना, वात पित्त कफ। वात पित्त और कफ हम पहले उल्लेख कर चुके हैं। कोई पढ़ रहा है क्या? पढ़ते थे मैम। हाँ। हम हम पहले उल्लेख कर चुके हैं कि पंचीकृत भूतों के समूह तथा आत्मा के आश्रय भूत को शरीर कहते हैं। शरीर परिचय। चेतना धातु अधिकार पूर्वक जिसमें प्रविष्ट स्थित हो जाता है, जो 5 महाभूतों पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश के विकार का समूहात्मक रूप तथा जो संयोगवादी दोष धातु मलों के संयोग का वहन करने वाला है, उसको शरीर कहा गया है। क्योंकि जब इस शरीर में धातुएं वशमता को प्राप्त हो जाती हैं, तब शरीर कष्ट या विनाश को प्राप्त हो जाता है। धातुओं की विषमता उनके बढ़ने अथवा घटने से ही होती है, और यह वृद्धि तथा ह्रास किसी अंग विशेष द्वारा या प्रकृति द्वारा होता है। दोष धातु एवं मल मूलम ही शरीरम। दोष धातु और मल इस शरीर के मूल हैं। पंच महाभूतों के समुदाय पंचीकृत रूप दोष धातु और मल के रूप में ही शरीर की उत्पत्ति में कारण है। दुशांतित दोषा, जो शरीर शरीरगत धातुओं को दूषित करे, उन्हें दोष कहते हैं। शरीर के दोष 3 हैं, वात पित्त तथा कफ। श्लेष्मा। दोष भेद। वात पित्त कफ ये तीनों शरीर शरीर संबंधी दोष हैं और मानस दोष हैं। रज तथा तम धातु धारणात घातवह, जो शरीर को धारण कर उन्हें धातु कहते हैं। शरीर में धातुएं 7 हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा तथा शुक्र। मल मलिनीकरणानलय, जो समय से अधिक रुक जाने से शरीर को मलिन करे, उसे मल कहते हैं। मूत्र, पुरुष, स्वेद आदि मल हैं। दोष धातु तथा मल शरीर के मूल हैं। मूल कहते हैं जड़ को। जिस प्रकार जड़ के बिना वृक्ष का अस्तित्व नहीं हो सकता, उसी प्रकार दोष धातु तथा मल में से किसी एक का भी अभाव होने पर शरीर की स्थिति सही नहीं रह सकती। इसलिए धातु, दोष तथा मल शरीर के मूल हैं। शरीर की समस्त क्रियाओं का एक ही उद्देश्य है, और वह है शरीर को स्वस्थ रखना। इसके लिए इन सब क्रियाओं का परस्पर तालमेल रहना आवश्यक है। यदि किसी एक क्रिया में विकृति आ जाती है, तो उसका विपरीत प्रभाव अन्य शारीरिक क्रियाओं पर भी पड़ता है। शरीर की इन क्रियाओं के ठीक प्रकार से संपन्न होने का नाम ही व्याधि है। इस तालमेल को प्रकट करने के लिए आचार्यों ने त्रिस्थूल 3 स्तंभ वात पित्त कफ को आधार बनाया है। वात पित्त कफ ही शरीर की उत्पत्ति के कारण है। शरीर के सामान्यतः 3 भागों में बांटा जा सकता है, गर्दन से डायफ्राम क्षेत्र तक, डायफ्राम से नाभि तक, मध्य भाग नाभि से नीचे तक, कि यथाक्रम कफ पित्त तथा वात के स्थान ठीक प्रकार हैं। जिस प्रकार न्यूनतम 3 स्तंभों पर मकान का धारण होता है, इसलिए इस शरीर को त्रिस्थूल कहते हैं। जब इसमें विकृति आ जाती है, तब ये शरीर के नाश का कारण होते हैं। क्रियाओं में परस्पर तालमेल उसी समय तक बना रह सकता है जब तक प्रत्येक का अधिकार क्षेत्र पृथक पृथक हो। वात पित्त कफ शरीर की क्रियाओं के जनक हैं।
यद्यपि शरीर के अंदर होने वाली प्रत्येक जैव भौतिक, बायोफिजिकल तथा जैव रासायनिक, बायोकेमिकल क्रिया इन्हीं के द्वारा संपन्न होती है, तथापि इनका क्रिया क्षेत्र पृथक पृथक है। जैसे चंद्रमा विसर्ग कर्म, क्रिएटिंग पावर, सूर्य आदान कर्म, एसिमिलेटिंग पावर, तथा वायु विक्षेप कर्म, डिफ्यूजिंग पावर द्वारा जगत को धारण करते हैं, उसी प्रकार कफ विसर्ग कर्म एनाबोलिक फंक्शन द्वारा, पित्त आदान कर्म कैटाबोलिक फंक्शन द्वारा, तथा वात विक्षेप कर्म नर्वस फंक्शन द्वारा शरीर को धारण करते हैं। वात, पित्त तथा कफ इन तीन शरीर दोषों के अतिरिक्त मन को प्रभावित करने वाले रज और तम दोष हैं। शरीर और मन दोनों रोग के आश्रय हैं तथा ये ही आरोग्य और सुख के भी आश्रय हैं, क्योंकि इनका संयोग निरोगिता का कारण है। जैसा कि उल्लेख किया जा चुका है कि शरीर, मन और आत्मा के संयोग को आयु, लाइफ कहते हैं। आत्मा निर्विकार है, शेष दो शरीर और मन ही विकृत होते हैं। शरीर को विकृत करने वाले कारण वात, पित्त, कफ हैं। मन को प्रभावित करने वाले कारण भी तीन हैं, सत्व, रज, तम। सत्व गुण स्वयं विशुद्ध है, इसके कारण मन में कोई विकार नहीं उत्पन्न होता है। केवल रज और तम मन को विकृत करते हैं। सात्विक व्यक्ति विकार युक्त नहीं होते तथा उन्हें ही यथार्थ ज्ञान संभव है। यथार्थ ज्ञान रहित व्यक्ति के लिए मोक्ष संभव नहीं होता है। यह भी श्रुति सम्मत है। मोक्ष की परिभाषा: रजोगुण तथा तमोगुण के अभाव, सर्वथा निवृत्ति हो जाने से तथा प्रायश्चित आदि पापनाशक उपायों द्वारा कर्मों के संपूर्ण रूप से क्षीण हो जाने से जो चिरकालिक कर्मों के बंधनों से वियोग संबंध का अभाव होता है, उसी को मोक्ष, जन्म मरण के बंधन से मुक्ति या अपुनर्भाव, पुनः जन्म न होना कहते हैं। अर्थात रजो तमो गुणों के समाप्त हो जाने पर मनुष्य भोग, फल तथा कर्मों के बंधन से छुटकारा पा जाता है। इसे ही मोक्ष तथा अनुप्रभव कहते हैं। आगे पढ़ो मैम। हाँ नहीं बस अभी ये 2 पेज हम ये कर लेते हैं। शरीर अपना आयु की व्याख्या कैसे की है? शरीर, मन और आत्मा, ये तीनों का संयोग बन के होता है आयु। ये हम सबसे पहले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि आयु क्या कहते हैं। आयुर्वेदानुसार आयु का मतलब है हमारी जो आयु है, जैसे कि हमने जन्म लिया और हम लास्ट सांस, हमने सबसे पहले सांस ली जब हम इस दुनिया में आए। अब लास्ट सांस हम छोड़ के जाएंगे, तो इन दोनों सांसों के बीच का जो हमारा आयु है उसे कहते हैं लाइफ या आयु। ये 2 सांसों के बीच का जो टाइम पीरियड है उसको कहते हैं आयु। और ये आयु जो है हमारी, हर एक की आयु अलग अलग होती है। किसी कोई 50 साल जिएगा, कोई 70 साल जिएगा, कोई 100 साल जिएगा। तो हर एक की आयु है अलग अलग होती है। ये आयु जो है, ये आयु शरीर, मन और आत्मा, ये तीनों का संयोग है। हमारा जो शरीर है जो हमें दिखाई देता है वो शरीर, शरीर के अंदर मन भी है और मन को चलाने वाला ये शरीर और मन को चलाने वाला आत्मा भी है। तो ये अगर इनमें से एक भी नहीं होगा तो ये शरीर ठीक तरह से काम नहीं करेगा। शरीर, मन और आत्मा, ये तीनों मिलके बनता है हमारी आयु। ये तीनों का संयोग है, शरीर, मन और आत्मा। अभी ये शरीर और मन ये दोनों रोग के आश्रय है। आत्मा तो निर्विकार है, लेकिन दो दोष कहाँ पे लगते हैं? एक तो शरीर को लगेंगे। हमने शरीर अगर अच्छी तरह से नहीं रखा 3-4 साल तक, तो जैसे ही बच्चा जन्म लेता है तो 3 से 4 साल तक वो पूरा अच्छी तरह से होता है। लेकिन शरीर धीरे धीरे जैसे बढ़ता है, जैसे जैसे हम खाना खाते हैं, किस टाइप का हम खाना खा रहे हैं, किस वातावरण में हम पल रहे हैं, तो उसका असर हमारे शरीर और मन पर पड़ता है। तो ये शरीर और मन ये दोनों रोग के आश्रय हैं। तो फिर आश्रय रोग कहाँ होते हैं, दोष कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो सिर्फ शरीर और मन में। आत्मा तो निर्विकार है। 500 रुपया दीजिए।
आप म्यूट कर लीजिए। शरीर और मन दोनों रोग के आश्रय है। और ये वात पित्त और कफ, ये तीन शरीर शरीरी दोष है। इसके अतिरिक्त मन को प्रभावित करने वाला रज और तम दोष भी है। अभी हमारा शरीर शरीर जो है, अभी इसमें भी शरीर जो है, हाँ, अभी इसमें भी शरीर जो है, शरीर कब कैसे बिगड़ता है? तो शरीर बिगड़ने के कारण है वात, पित्त और कफ। ये तीन शरीर दोषों के अतिरिक्त मन मन को कौन प्रभावित करता है? तो मन, रज और तम दोष मन को प्रभावित करने वाले हैं, रज और तम दोष। तो ये हमें इस चैप्टर में ये मेन चीज है कि वात पित्त कफ, ये शरीर दोष इससे बनते हैं। वात पित्त कफ से ही शरीर में विकृति आती है, शरीर में। अब ये कहाँ है? शरीर में। और मन की विकृतियां कहाँ से आएंगी? रज और तम दोष से। अब हम आगे ये सब पढ़ने वाले हैं। तो अभी फर्स्ट यहाँ से थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। फिजिकल बॉडी, फर्स्ट पैराग्राफ में क्या कहा है? फर्स्ट पैराग्राफ में बताया है शरीर जो है, ये शरीर दोष दोष क्या है ये बताया है। अभी ये शरीर के दोष क्या है? वही शरीर का आश्रयभूत है ये दोष। चेतना धातु, शरीर परिचय। अभी शरीर का परिचय बताया। शरीर कैसे बना है हम जान चुके हैं कि हम पांच धातु से, पंच धातु से हमारा ये शरीर बना हुआ है। चेतना धातु अधिकार पूर्वक जिसमें प्रविष्ट स्थित हो जाता है। अभी चेतना धातु जैसे ही हम जन्म लेते हैं, तो ये तो मांस का एक गोला ये समझो, लेकिन जब उसमें चेतना आ जाती है तो वो एक मनुष्य का बन जाएगा। तो ये कैसे बना है ये पुतला हमारा? ये हम पांच धातु से बने हुए हैं, पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश। अभी ये पांच धातु जो है, ये पांच धातु में ही विकार हो जाएंगे ना, वो बिगड़ जाएगा, उसका समतोल नहीं रहेगा। विकार का समूहात्मक रूप तथा जो समयोगवादी दोष धातु मलों के समयोग का वहन करने वाला है, उसको शरीर कहा गया है। अब शरीर किसे कहा गया है? कि ये जो पांच महाभूत है, ये इनको समूहात्मक, समयोगवादी दोष, अब ये दोष धातु और मल के समयोग का वहन करने वाला है, जो है वो है शरीर। क्या है? समूहात्मक, पंच धातु, पंच महाभूतों के विकार का समूहात्मक रूप तथा जो समयोगवादी दोष धातु मलों के समयोग का वहन करने वाला है, वो है शरीर। क्योंकि जब हम इस शरीर में धातुएं विषमता को प्राप्त हो जाती है, तब शरीर कष्ट या विनाश को प्राप्त होता है। जब ये इम्बैलेंस हो जाते हैं, ये धातु जो है, ये पंचधातु जो है, इनमें विषमता आ जाती है, तो ही हमारा शरीर कष्ट या विनाश को प्राप्त हो जाता है। धातुओं की विषमता उनके बढ़ने या घटने से होती है, और यह वृद्धि तथा ह्रास किसी अंग विशेष द्वारा या प्रकृति द्वारा होता है। अब ये धातुओं की विषमता भी कैसे होती है? ये एक तो बढ़ने से, एखादा इसमें से पांच महाभूतों में से एखादा महाभूत बढ़ जाएगा या घट जाएगा, तो उसकी वजह से क्या होता है? ये वृद्धि हो जाने से
या ह्रास हो जाने से किसी अंग का विप्रकृति विकृति निर्माण होती है। दोष धातु एवं मल मूलम ही शरीरम। दोष धातु और मल इस शरीर के मूल है। दोष धातु और मल इस शरीर के मूल है। पंच धातु के समुदाय पंचीकृत रूप दोष धातु मल के रूप में शरीर की उत्पत्ति में कारण है। ये धातु दुष्चंद क्या चीज हुई मैडम? है मैडम, ये धातु धातु क्या है? धातु दिए हुए हैं ना वो अभी आएगा आप आगे। ये नहीं, रस देखो शुक्र दोष की मज्जा आपके मेद भी मैंने जो ये है ना विकार पैदा रस। हुआ है वो दोष है। रस शुक्र मज्जा मेद मांस अस्थि ओजस और रस ये जो है ये धातु है। ये वन पेज नंबर 148 हिंदी का मैम ये कौन सी बुक है? मैंने अभी ज्वाइन किया है। चरक वन। चरक वन। ओके। रस रक्त शुक्र मज्जा मेद मांस अस्थि ओजस और रस ये पेज नंबर 148 पे देखो। हिंदी के हिंदी का 148 वे धातु है हाँ ये। जी, हाँ जी। हाँ इनकी प्लॉटिंग दिखाई हुई है। तो ये धातु है। वायु पित्त कफ दोषश्च शरीरो दोष संग्रह मानसः पुनरुद्दिष्टो रजश्च तम एव च। यानी कि वायु पित्त कफ वात पित्त कफ ये तीनों शरीर संबंधी दोष है। और मानस दोष कौन से हैं? रज और तम। ये मानसिक रज और तम और ये शरीर के वात पित्त कफ। अब ये भेद हमें सबसे पहले तो बेसिक है ये बेसिक याद रखना है। वात पित्त कफ शरीर का दोष है और मानसिक क्या है? रज और तम। रज और तम। और धातु क्या है? धारणा धातव जो शरीर को धारण करे उन्हें धातु कहते हैं। शरीर में धातुएं 7 प्रकार की है। रक्त रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा तथा शुक्र। रक्त से इंग्लिश में हम क्या कहेंगे? इसको सेम ही कहते हैं मैम। हाँ रस रक्त हाँ ऐसे ही लिखा जाता है ना। टिश्यूज इन द बॉडी। रस यानी प्लाज्मा रक्त यानी ब्लड मांस यानी मसल्स एडिपोज टिश्यू मेद यानी एडिपोज टिश्यू अस्थि यानी बोन्स और मज्जा यानी बोन मैरो और शुक्र यानी सीमेन। तो ये है धातुएं। धातुएं क्या है? धातु क्या है? प्लाज्मा जो ब्लड में होता है। रस जिसे कहते हैं प्लाज्मा। ब्लड रक्त यानी ब्लड। मांस यानी पर मसल्स। इसमें ओजस नहीं लिखा हुआ है, मेद ओजस भी यानी तो है इसमें। हाँ उधर अरे ओजस भी लिखा हुआ है ना, जहाँ तो यहाँ शुक्र के बाद ओजस नहीं लिखा यहाँ पे। वो यहाँ शुक्र यानी सात लिखी है ओजस। वहाँ। ओजस यानी शुक्र। ओजस यानी शुक्र। शुक्र यानी सीमेन। ओजस यानी सीमेन। पर तो आठ ये हो जाती है ना उसके मेद बाद। यानी एडिपोज टिश्यू अस्थि यानी बोन्स मज्जा यानी बोन मैरो और शुक्र यानी सीमेन या उसे ओजस भी कहते हैं। तो ये है धातुएं। धारणा धातव धातु। और मल क्या है? मलिनीकरणान्मला जो समय के अधिक रुक जाने से शरीर को मलिन करे उसे मल कहते हैं। जैसे कि मूत्र अगर अगर अधिक देर रुक जाए तो प्रॉब्लम करता है वो। पुरुष पुरीश स्वेद आदि मल है। स्टूल यूरिन और स्वेट। स्वेट स्टूल यूरिन और स्वेट यानी कि पसीना। स्वेद यानी पसीना। तो ये जो है ये मल है वेस्टेज। अगर ये ज्यादा देर तक हमारे शरीर में रह जाए तो वो हानिकारक है। दोष धातु और मल शरीर के मूल है।
मूल कहते हैं जड़ को। मूल किसे कहते हैं हम? जड़ को मूल कहते हैं। जिस प्रकार जड़ के बिना वृक्ष का अस्तित्व नहीं हो सकता, उसी प्रकार दोष, धातु तथा मल में से किसी एक का भी अभाव होने पर शरीर की स्थिति नहीं रह सकती। इसलिए दोष, धातु तथा मल शरीर के मूल है। तो ये होने चाहिए, लेकिन वो अपने अपने प्रोपोर्शन में होने चाहिए ना, कम या ज्यादा नहीं होने चाहिए। शरीर की समस्त क्रियाओं का एक ही उद्देश्य है। जो हमारे शरीर में सभी क्रियाएं चालू है, वो समस्त क्रियाएं, उनका उद्देश्य क्या है? कि अपने शरीर को स्वस्थ रखना। इसके लिए इन सब क्रियाओं का परस्पर तालमेल रहना आवश्यक है। अगर ये हमारे जो ऑर्गन्स है, ये शरीर के ऑर्गन्स ने में तालमेल नहीं रहेगा, तो सब शरीर ही बिगड़ जाएगा। हृदय, स्प्लीन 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 का काम करता है, स्टमक स्टमक का काम करता है, दोनों मिलकर रक्त बनाते हैं, फिर वो जाता है हार्ट की तरफ, फिर लंग्स उसमें ऑक्सीजन मिलाते हैं। तो ये सब जो है, ये सब क्रियाएं चल रही है, और का ये सब क्रियाओं का परस्पर तालमेल है। ये तालमेल रहना आवश्यक है। इसमें से एक भी ऑर्गन वीक हो जाएगा तो पूरी क्रिया ही बाधित हो जाती है। फिर यदि किसी एक क्रिया में विकृति आ जाती है, तो उसका विपरीत प्रभाव अन्य शारीरिक क्रियाओं पर भी पड़ता है। शरीर की इन क्रियाओं के ठीक प्रकार से संपन्न होने का नाम ही व्याधि है। क्रियाओं के ठीक प्रकार से संपन्न होने का नाम ही व्याधि है। इस तालमेल को प्रकट करने के लिए आचार्यों ने त्रिस्तंभ वात पित्त कफ को आधार बनाया। अब ये त्रिस्थूल दिया हुआ है हमारे आचार्यों ने, कि हमारा आधार कब बिगड़ता है। ये जो बेसिक्स है, वात और पित्त और कफ, इसको आधार बनाया है उन्होंने। वात पित्त कफ ही शरीर की उत्पत्ति के कारण है। शरीर के सामान्यतः 3 भागों में बांटा जा सकता है, गर्दन से डायफ्राम क्षेत्र तक। अभी अभी ये भी इंपॉर्टेंट है कि शरीर के सामान्य 3 भागों में बांटा गया है। गर्दन से लेके डायफ्राम तक, डायफ्राम से नाभि तक, यानी कि ये मध्य भाग हो गया, और नाभि से नीचे तक, जो कि यथाक्रम कफ, पित्त और वात के स्थान ठीक प्रकार है। जिस प्रकार न्यूनतम 3 स्तंभों पर मकान का धारण होता है, इसीलिए इस शरीर की त्रिस्थूल कहते हैं। अभी ये ऊपर वाला जो है, ये इस तरह से है। ये वात, पित्त और कफ, डायफ्राम से गर्दन से डायफ्राम का क्षेत्र जो है, ये वात का स्थान है। डायफ्राम से नाभि तक का जो है, ये पित्त का स्थान है। और नाभि से लेके नीचे जो है, वो कफ का स्थान है। तो इन इसके बीच में जो भी ऑर्गन्स आएंगे, वो वात के लिए कारणीभूत होंगे। और ये डायफ्राम से नाभि तक के बीच में जो भी ऑर्गन्स आएंगे, वो पित्त के लिए कारणीभूत होंगे। और उसके नीचे जो किडनी वगैरह जो है, ब्लैडर वगैरह, वो कफ के लिए कारणीभूत होंगे। तो ये वात पित्त कफ 3 स्थानों पर है। इसी को त्रिस्थूल कहते हैं। जब इसमें विकृति आ जाती है, तब यह शरीर के नाश का कारण होते हैं। क्रियाओं में परस्पर तालमेल उसी समय तक बना रह सकता है जब तक प्रत्येक का अधिकार क्षेत्र पृथक हो। वात पित्त कफ की क्रियाओं के जनक है। वात पित्त कफ शरीर की क्रियाओं के जनक है। ये इन्हीं के कारण, वात के कारण, पित्त के कारण और कफ के कारण ही हमारे शरीर में सब जो क्रियाएं चल रही है, ये सभी क्रियाएं इन्हीं के कारण चल रही है। यद्यपि शरीर के अंदर होने वाली प्रत्येक जैव भौतिक, बायोफिजिकल, जैव रासायनिक, बायोकेमिकल क्रिया इन्हीं के द्वारा संपन्न होती है। इनका क्रिया क्षेत्र पृथक पृथक है। अब ये बायोफिजिकल
जैव भौतिक, जैव रासायनिक, ये जो सभी प्रकार की क्रियाएं हमारे इसमें हो रही है, बायोफिजिकल हो या बायोकेमिकल हो, ये सभी ये वात पित्त कफ के कारण ये हो रही है। जैसे चंद्रमा विसर्ग कर्म, क्रिएटिंग पावर करता है। चंद्रमा का काम क्या है? विसर्ग कर्म, क्रिएटिंग पावर। सूर्य आदान कर्म यानी एसिमिलेटिंग पावर, और वायु विक्षेप कर्म, डिफ्यूजिंग पावर द्वारा जगत को धारण करते हैं। उसी प्रकार कफ विसर्ग कर्म, कफ विसर्ग कर्म एनाबॉलिक फंक्शन द्वारा, पित्त आदान कर्म कैटाबॉलिक फंक्शन द्वारा, और वात विक्षेप नर्वस फंक्शन द्वारा शरीर को धारण करते हैं। वात पित्त कफ इन तीन शरीर दोषों के अतिरिक्त मन को प्रभावित करने वाले रज और तम दोष है। जैसे कि ये वात पित्त कफ शरीर के दोष है। शरीर जो हमें दिखता है, जो कि फिजिकल है, वो तीन, ये शरीर का वात पित्त कफ, ये तीन दोष शरीर के हैं। और मानसिक मन को प्रभावित करने वाले हैं रज गुण और तम गुण। शरीर और मन दोनों रोग के आश्रय हैं। ये हमने स्टार्टिंग में बताया था। शरीर और मन दोनों रोग के आश्रय हैं। रोग अगर होंगे हमारे शरीर में तो वो दो ही स्थान पर होंगे, एक तो हमारे शरीर में होगा या फिर हमारे मन पर होगा। आत्मा पर तो नहीं हो सकता, आत्मा निर्विकार है। शरीर और मन ये दोनों रोगों के आश्रय स्थान है। यही आरोग्य तथा सुख के भी आश्रय स्थान है। अगर हमारा आरोग्य ठीक रहा, यानी कि हमारा शरीर स्वस्थ रहा, हेल्दी है, हमारा शरीर स्वस्थ है, तो हमारा आरोग्य ठीक है। तो आरोग्य ठीक है तो हमारा मन भी ठीक रहेगा, मन ठीक रहेगा तो सभी सुख हमारे पास आएंगे। तो आरोग्य तथा सुख के भी ये आश्रय है, शरीर और मन। इनका समयोग निरोगिता का कारण है। ये दोनों का अगर समयोग होता है, अच्छी तरह से समयोग होता है, तो निरोगी रहेगा आदमी। जैसा कि उल्लेख किया जा चुका है, शरीर मन और आत्मा के संयोग को आयु कहते हैं। आत्मा तो निर्विकार है, शेष दो शरीर और मन ही विकृत होते हैं। शरीर को विकृति करने वाले कारण वात पित्त कफ है। मन को प्रभावित करने वाले कारण तीन है, सत्व रज और तम। सत्व तो कारणीभूत नहीं होता है, तीन गुण है मन के प्रभावित करने वाले, तीन है, सत्व रज और तम। लेकिन दोष सिर्फ रज और तम में ही होता है। सत्व गुण स्वयं विशुद्ध है, इसके कारण मन में कोई विकार नहीं उत्पन्न होता। केवल रज और तम मन को विकृत करते हैं। सात्विक व्यक्ति विकार युक्त नहीं होते हैं तथा उन्हें ही यथार्थ ज्ञान संभव है। जो सात्विक होता है, जो विकार मुक्त होता है, तो विकार ही नहीं है उसमें, तो वही उसी व्यक्ति को हम सात्विक कहेंगे। उसमें रजगुण भी नहीं है, उसमें तमगुण भी नहीं है, वो सात्विक है। और सात्विक गुण ही ज्ञान प्राप्त कर सकता है, क्योंकि उसके सब दोष निकल गए हैं, तो वो सात्विक हो गया है। मद मत्सर मत्सर, ये जो है अहंकार, ये सब रज और तम के गुण है। ये विकृति ही नहीं है, तो वो सात्विक है। तो वो ज्ञानी बनता है। फिर जो सात्विक व्यक्ति होता है वो ज्ञानी होता है। यथार्थ ज्ञान रहित व्यक्ति के लिए मोक्ष संभव नहीं होता। जो रज और तम से भरा हुआ व्यक्ति होते हैं जो, तो वो ज्ञान या मोक्ष उनके लिए संभव नहीं होता है। वो इस जन्म में रज और तम लेकर ही अगले जन्म में जाएंगे। तो रज और तम को भी हमें जड़ से निकालना होता है। जो व्यक्ति साधना करते हैं, जिन्हें आगे जाना है अध्यात्म में, तो वो क्या करेंगे? वो ये रज को भी डिलीट कर देंगे, तम को भी डिलीट कर देंगे और सात्विक बन जाएंगे, तो ही उनको
मोक्ष मिलता है, मोक्ष संभव है। मोक्ष की परिभाषा क्या की गई है? रजोगुण तथा तमोगुण के अभाव सर्वथा निवृत्ति हो जाने से तथा प्रायश्चित्त और पापनाशक उपायों द्वारा कर्मों के संपूर्ण रूप से क्षीण हो जाने से चिरकालिक कर्मों के बंधनों से वियोग संबंध का अभाव होता है। उसी को मोक्ष, जन्म मरण के बंधन से मुक्ति या अपुनर्भव, पुनः जन्म न होना कहते हैं। अर्थात रज और तम गुण के समाप्त हो जाने पर मनुष्य भोग्य फल वाले कर्मों के बंधन से छुटकारा पा जाता है। इसी इसे ही मोक्ष तथा अपुनर्भव कहते हैं। तो यहाँ तक आज हम लेते हैं। मोक्ष हमने क्या देखा, क्या पढ़ा आज हमने? अरे अनम्यूट कर लो। एक तो हमने धातु पढ़ा और बीच में मल पढ़ा कि हमारे शरीर में 3 तरह के तो मल ही होते हैं, और धातु 7 तरह की धातुएं होती हैं। और हमारे शरीर में ये दोनों को मिला के हमारे शरीर शरीर बनता है उससे। यही बात है ना? हाँ, यस, सबको बोलना है, सबको। 9 जुड़े हुए हैं, एक एक करके सब बताओ। रेखा जी, अब आप बताओ। हाँ जी, हमने आज वात पित्त कफ के वात पित्त कफ के बारे में पढ़ा और अपने शरीर के दोष के बारे में पढ़ा। और जो शरीर के दोष हैं वो वात पित्त कफ, ये शारीरिक दोष हैं। और जो हमारे मानस दोष है, मन के दोष हैं, वो रज और तम है। और उसके बाद हमने धातुएं पढ़ी। जो शरीर को धारण करे उसे धातु कहते हैं। और धातु 7 प्रकार की बताई गई हैं। इनमें आता है रस, रक्त, मांस, मेद, भेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र। मल के बारे में पढ़ा कि ये अगर हम मल 3 प्रकार के बताए गए हैं इसमें, यूरिन, स्टूल और स्वेट। अगर ये हमारे शरीर में समय से ज्यादा रुक जाते हैं तो ये भी, तो इससे भी हमारा बॉडी का बैलेंस बिगड़ जाता है। और इनको भी शरीर में समय समय पर जब हम इनको निकलना है बहुत जरूरी होता है। अगर मान लो किसी का यूरिन रुक जाता है तो वो भी शारीरिक दोष उत्पन्न कर देता है। और किसी का स्टूल रुक गया तो भी शरीर में दोष हो जाएगा। और किसी को बिल्कुल पसीना नहीं आता है तो वो भी हमारी स्किन के लिए कुछ प्रॉब्लम उत्पन्न कर सकता है। और दोष जो है शरीर के मूल को जड़ कहते हैं। जिस प्रकार जड़ के बिना वृक्ष नहीं है, उसी प्रकार दोष, धातु और मल के अभाव की स्थिति में शरीर भी हमारा पूर्ण नहीं कहलाता। और शरीर की क्रियाओं का एक ही उद्देश्य है कि शरीर स्वस्थ रहे हमारा। इसके लिए आपस में इनका तालमेल आवश्यक है। मान लो कि अगर मान लो हमारे यूरिन रुक गया और स्टूल और स्वेट आ रहा है तो भी दिक्कत हो जाएगी। इनमें से कोई भी अगर किसी में भी दिक्कत है तो हमारा शरीर अस्वस्थ कहलाएगा। इसी प्रकार इस तालमेल को प्रकट करने के लिए 3 स्तंभ बताए गए, वही जो भी पहले पढ़ा। वात पित्त कफ को आधार बनाया गया है। और वात पित्त और शरीर को 3 भागों में भी बांटा गया है। जैसे गर्दन से डायफ्राम तक हमारा ऊपर का पार्ट हो गया, और डायफ्राम से नाभि तक हमारा मध्य का भाग कहलाता है, और नाभि से नीचे तक हमारा नीचे का भाग कहलाता है। तो इसी प्रकार ये तीनों जो भाग बनकर, तीनों स्तंभ मिलकर एक मकान का धारण हो, मतलब मकान कहलाता है हमारा शरीर एक किस्म का। इसलिए इस शरीर को त्रिस्थूल भी कहते हैं। और ये शरीर के नाश का कारण भी होता है। कैसे? जब प्रत्येक शरीर अधिकार का क्षेत्र पृथक पृथक होगा। मान लो गर्दन से डायफ्राम का पार्ट है, जैसे जिस तरह हम ये पैथी पढ़ रहे हैं तो ऊपर का जो पार्ट है उसका ट्रीटमेंट अलग होता है, जो बीच का भाग है उसका ट्रीटमेंट अलग है, और जो नीचे का भाग है उसका ट्रीटमेंट अलग तरह से होता है। तो वात पित्त कफ की क्रियाओं के जनक हैं। इसीलिए शरीर के अंदर जो भी हमारा केमिकल रिएक्शन या फिजिकल रिएक्शन होता है इन्हीं के द्वारा संपन्न होता है। और ये अगर अपना बैलेंस रहता है तो ये हमारा